अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन स्पून फैंटेसी। आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर कर रही हूँ वो मानसून की पहली बारिश की है। एक्चुअली हम जा रहे थे कॉलेज और मैं अपने हस्बैंड के साथ जा रही थी, लेकिन जैसे ही हम निकलने लगे वेदर इतना ज़्यादा ख़राब हो गया, उसकी वीडियो मैं अभी आपके साथ शेयर कर